Alright, so hey, what's up everybody? This is Ajay Shinde back into the game with new video। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लिव के मेटल वायर्ड ईयरफोन की। तो लिव का एक इंडियन ब्रांड है। तो दोस्तों ये है मेरे हाथ में लिव का मेटल वायर्ड ईयरफोन। तो पहले तो आप देख लेंगे बॉक्स की पैकेजिंग क्या है। तो फ्रंट में लिखा है लिव मेटल वायर्ड ईयरफोन, मेटेलिक बिल्ड एयर इनबिल्ट माइक्रोफोन और डीप बास इन एयर ईयरफोन से ये। बात करते हैं बैक की। तो बैक में लिव मेटल प्रीमियम वायर्ड ईयरफोन्स और कुछ लिखा है, मतलब जो इमोशनल अटैचमेंट बनाए लिव ने, इंडियन ब्रांड है, इमोशनल अटैचमेंट तो बनाएगा ही। और नीचे स्पेसिफिकेशन दिए हैं, तो हमने गन मेटल कलर में मंगाया है और इसकी एमआरपी इधर लिखी है 799 की, जो कि मैंने उसको इस प्राइस में बाय नहीं किया है, तो आप टेंशन मत लो। साइड की बात करते हैं तो लिखा है प्रीमियम वायर्ड ईयरफोन्स 3.5 mm गोल्ड प्लेटेड जैक और दूसरे साइड में लिखा है इन लाइन रिमोट कंट्रोल, हैंड्स फ्री माइक एंड कॉल्स, एक्स्ट्रा एयरबड्स, लाइट वेट, प्रीमियम सिलिकॉन वायर, स्टीरियो साउंड, इन एयर कंफर्ट। तो ये सब आपको फीचर्स में आगे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो करते हैं अनबॉक्सिंग इस लिव मेटल वायर्ड ईयरफोन की। देख लो एक बार। इतनी हार्ड पैकेजिंग, मतलब आप देख सकते हो कि बहुत ही हार्ड पैकेजिंग रखी है। तो कि प्रोडक्ट का पूरी तरह से ख्याल रखा गया है लिव की तरफ से। ऑफ कोर्स यार, इंडियन ब्रांड है, इंडियन लोग ही समझेंगे केयर को। अरे वाह वाह वाह, ये देखो, ये है इनर पैकेजिंग। इनर पैकेजिंग भी अच्छी है काफ़ी। साथ में मिल रहा है आपको एक्स्ट्रा एयरबड्स। ये डिफरेंट साइज के हैं, मैं आपको इनका क्लोज लुक दिखा दूंगा। ये हो गया एयरबड्स। ये है आपका यूजर मैनुअल गाइड, जो कि आपको पढ़ना ही चाहिए। सब फंक्शन इसी में ही बताए गए हैं। अगर आप वीडियो देख रहे हो तो देखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आता है वारंटी कार्ड। तो 1 साल की वारंटी है लिव की तरफ से, 1 साल की वारंटी है। वारंटी कार्ड देख लीजिए आप। और आ गया अपना ईयरफोन। तो ये है ईयरफोन। अभी देखते हैं। लाइट वेट है, ऑलमोस्ट 14 ग्राम्स का, 40 भी नहीं 14 ग्राम्स का है। और पैकेजिंग भी अच्छी आई थी और काफ़ी अच्छा लग रहा है, प्रीमियम है। तो दोस्तों बात करते हैं पहले ऑक्स केबल की। ये 3.5 mm का जैक है, वो भी गोल्ड प्लेटेड है। क्लोज लुक दिखा दूंगा यार, टेंशन मत लो। ये लिव और उसके ऊपर भी लिव का ब्रांडिंग दिया है। उसके बाद बात करते हैं वायर की। तो पूरी तरह से सिलिकॉन कोटेड वायर है, चाहे ऐसे करो कुछ करो कोई टेंशन नहीं है आपको। वायर एकदम एडवांस, बहुत अच्छा है यार, बहुत अच्छा है। ऐसे नहीं देखने को मिलेगा आपको दूसरे एयरफोन्स में। उसके बाद बात करते हैं, वायर की बात हो गई। तो अभी वायर आप देख सकते हो, ये ना 1 मीटर से भी ज़्यादा लंबी वायर है। 1 मीटर से भी ज़्यादा लंबी वायर है। तो आप मतलब ऐसा टेंशन नहीं, बहुत वाइड रेंज मिल रही है आपको यूज़ करने के लिए। उसके बाद आता है इन लाइन माइक है, इधर बैक साइड में लिव का ब्रांडिंग है। उसके बाद ये मल्टी फंक्शन बटन है। अभी ये मल्टी फंक्शन बटन क्या क्या यूज़ में आता है, सिर्फ यही बटन एक बार ही यूज़ करना है आपको। तो आप अगर गाना सुन रहे हो, पॉज करने के लिए यही बटन है, प्ले करने के लिए एक बार ही प्रेस करना है। उसके बाद कॉल आया, आपको एक बार ही दबाना है कॉल आने के बाद भी। और कॉल आपको कट करना है, अबॉर्ट करना है, फिर भी एक टैप करना है आपको। और अगर आपको एलेक्सा या गूगल असिस्टेंट ऑन करना है, सिर्फ इसको लॉन्ग प्रेस करके रखो अपने आप, मतलब 3 सेकंड तक आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो अपने आप वो गूगल असिस्टेंट शुरू हो जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया बात है। इनलाइन माइक की क्लैरिटी चेक तो होना चाहिए, क्लैरिटी चेक करते हैं। तो दोस्तों अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हो वो है मेरे बोया के EY M1 से, और जो अभी आप आवाज़ सुन रहे हो वो है लिव के माइक से। तो हेलो एंड दोस्तों,
प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना। ये अगर आवाज़ आए आपको अच्छे से तो समझ लेना एक नंबर आवाज़ आ रहा है। तो क्या बोला मैंने, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, बस। तो अभी बात करते हैं इसके मेन पार्ट की। मेटेलिक बॉडी है, सॉफ्ट ईयरबड्स है। सॉफ्ट ईयरबड्स मतलब इधर एक पेयर है, दूसरा पेयर और तीसरा पेयर, मतलब 2 पेयर उधर एक्स्ट्रा है। ये 2 पेयर है और एक थर्ड, मतलब ये 3 टोटल आ चुके हैं। तो मतलब जिसके कान छोटे बड़े यार मुझे तो पता नहीं, मैंने तो एक ही साइज़ का देखा है, लेकिन आपके हिसाब से ये जो डिफ़ॉल्ट वर्जन है वो तो मेरे कान में फिट बैठ रहा है, कोई टेंशन नहीं। उसके बाद बात करते हैं इसके मेटेलिक बॉडी की। तो मेटेलिक बॉडी में आप इन्होंने जो दावा किया है डीप बास का, तो डीप बास कैसे आता है? तो बात करते हैं इस मेटेलिक बॉडी की। इस मेटेलिक बॉडी का राज क्या है? इस मेटेलिक बॉडी के अंदर मेटेलिक चेम्बर है, उसके अंदर 10 mm के ड्राइवर है, नियोडायमियम ड्राइवर्स, जो कि एलिगेंस अभी आपको क्या बोलना है, एलिगेंस का वर्ड क्या है? जो आप छन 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 आवाज़ सुनते हो वो भी आपको एकदम महसूस होगा कि हाँ भाई बज रहा है। बास तो है, अगर आप वॉल्यूम बढ़ाओगे तो बास आएगा ही। इक्वलाइजर आप सेट कर सकते हो अपने हिसाब से, लेकिन इससे आप छोटी से छोटी हरकत भी सुन सकते हो और एक्स्ट्रा जो हाइज होते हैं वो भी सुन सकते हो। तो मेरे हिसाब से के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे एक्स्ट्रा ट्यूनिंग नेट दिया है। जो नेट होता है जो आपको और एयरफोन्स में नहीं देखने को मिलता है, अंदर जो कचरा या स्मज जाता है अंदर, उससे भी प्रोटेक्शन हो जाता है आपके ईयरफोन का, जो कि आप ड्यूरेबल हो जाता है। और इसकी एक बढ़िया बात जो कि है IPX4 सर्टिफाइड, ये स्वेट प्रूफ है। मतलब अगर थोड़ा सा भी स्वेट आता है, अगर आप जिम करते हो या वर्कआउट करते हो, तो बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा पसीना आता है, तो उससे भी आपको ये प्रोटेक्शन दे रही है। और उसके बाद करते हैं वारंटी के बाद, तो पानी में डालोगे तो वैसे भी बंद पड़ने ही वाला है, तो आपको केयर रखनी है कि इसको हार्म नहीं हो। और प्लास्टिक बॉडी तो नहीं है कि ये जल्दी टूट जाए फूट जाए, मेटेलिक बॉडी है तो उसका भी टेंशन नहीं है। लेकिन हाँ, कोई रोलर के नीचे मत डाल देना, नहीं तो चपटा हो जाएगा यार। बहुत अच्छा इंडियन ब्रांड है, उन्होंने केयर किया है, आप भी केयर करो। तो दोस्तों बहुत टाइम हो गया, अभी मैं गाना सुन रहा था और मैंने एक नोटिस की चीज़, वो है क्वालिटी बहुत अच्छी है। आप हल्की से हल्की आवाज़ भी सुन रहे हो और जो लाउड आवाज़ है, जो हाइज है, वो तो आपको आ ही रहे हैं। तो एकदम बढ़िया बजट में। हाँ, तो आपको पहले बता देता हूँ, ये मैंने अमेज़ॉन के ऊपर से आप मुझे सिर्फ 399 रुपीज़ में मिला और इसका एक्चुअल MRP है 799, मतलब ऑलमोस्ट हाफ प्राइस में ये मुझे मिला है। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, अच्छी तरीके से इसे बिल्ड किया है, अच्छी तरीके से इसकी क्वालिटी दी गई है। और जो बात है इसकी वायर बढ़िया है, टैंगल नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। तो इससे ज़्यादा क्या चाहिए 400 रुपये में? मेरे हिसाब से भी ग्रेट ईयरफोन है। अंडर 500 400 के नीचे ही है, 500 भी 101 रुपया ज़्यादा है, तो मेरे ख्याल से बेस्ट है। और लिप इंडियन ब्रांड है, तो प्लीज़ सपोर्ट करो यार इस ब्रांड को। अगर लेना हो तो आप जाओ लिप स्टूडियो में, अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट, स्नैपडील, जिससे बाय करना है आप बाय कर सकते हो। तो बस दोस्तों यही था आज के वीडियो में। लाइक करके ये बताओ कि आपको वीडियो अच्छा लगा, कमेंट करके बताओ कि कैसा लगा। अगर आपके पास फ्लिप का ईयरफोन है तो फिर भी बोलो कि कौन सा है आपके पास, और अगर नहीं है तो फिर जाके बाय कर दो यार। और यही था आज के वीडियो में, कैसा लग रहा हो मैं वो भी कमेंट करके बोलना। दिस इज अजय शिंदे, ओवर एंड आउट।